और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। हेलो गाइस, देखो आज जा रहे हैं ड्यूटी। यहाँ पे गुड़गांव में बारिश हो रहा है। यहाँ पे कभी भी बारिश हो सकता है। यहाँ पे बारिश का कोई सीमा नहीं है। ड्यूटी जा रहे थे, देखो यहाँ पे बारिश हो रहा है तो हम दोस्त के साथ वीडियो बनाने लगे। दोस्त भी देखो पीछे में खड़ा है, दोस्त वाला वीडियो बना लो भाई। यहाँ पे थोड़ा सा भी बारिश होगा तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक लग जाता है। वह मैं आपको फ्रंट कैमरा करके दिखा रहा हूँ कितना ज़्यादा ट्रैफिक लगा हुआ है यहाँ पे।